तो साउंड ऑफ ई, वर्ड्स विद ई साउंड। तो हम ई साउंड के और भी वर्ड पढ़ते हैं ना। इससे पहले हम साउंड ए पढ़ चुके हैं, अब क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ ई। तो रीड दी वर्ड्स अलाउड। ए एच ई एन, हैन, ए हैन। ए पी ई एन, पैन। ए पैन। ए एन ई एस टी, नेस्ट। ए नेस्ट। ए वी ई एस टी, वेस्ट। ए बेस्ट। ए टी आर डबल ई, ट्री। ए बी डबल ई, बी डबल ई, बी। रीड दी sentences aloud. A hen and 10 men. A hen and 10 men. A nest on a tree. Tree. A nest on a tree. A well, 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 and a bell, BELL, bell. More words. BET, bat. LET, let. NET, net. MET, mat. PET, pet. GET, jet. JET, jet. GET, get. SET, set. WET, wet. YET, eight. साउंड ऑफ ई। तो हमने कौन से वर्ड पढ़े अभी? साउंड ऑफ ई, जिससे ए के वर्ड्स निकलते थे, यानी उच्चारण किसका होता था? ए का, है ना। तो साउंड ऑफ ई पढ़ा हमने, क्या पढ़ा? हाँ ठीक है। अगला वर्ड साउंड ऑफ आई अगले चैप्टर में पढ़ेंगे।